अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या चाल है? ठीक है। मेरे पास गाड़ी है ये कोरोला विड्स 19 मॉडल। इसकी चेक लाइट आ रही है और गाड़ी वाइब्रेशन कर रही है, जैसे मिसिंग कर रही है इसमें। ये कोयल या इसका प्लग शॉर्ट है। देखते हैं, ये पहले एक मैकेनिक से होके आई है, उसने कहा इसकी कोयल बदलनी पड़ेगी। अब देखते हैं इसका कोड कौन सा है। इसका कोड है P0303 सर्किट मिस फायर 3। 3 नंबर कोयल नहीं सही काम कर रही है। खोलते हैं, देखते हैं क्या मसला है इसको। ये कोयल में पानी है, बोले इतना ज़्यादा पानी। गाड़ी वॉश करवाई है, फिर पानी चला गया। ये प्लग निकाल के दिखाते हैं वो कितना पानी है इसमें। पहले कपड़े से साफ भी किया है, फिर भी बहुत ज़्यादा पानी है इसमें। ये देखिए पानी से भरा पड़ा प्लग। तो मिस फायर का कोड ही देगी। देखें, तीनों प्लग खोलते हैं और तीन एक की वजह से तीनों का कोड सही आ रहा है। मिस फायर कर रहे हैं। अब ये बफ लगाइए, अब देखिए एक जैसे हो गया, काम कर रहे हैं मीटर में फिट। अब इसको फिट करते हैं। नॉर्मल गाड़ियों को इंजन वॉश नहीं कराना चाहिए, क्योंकि पानी का प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है। इनकी प्लगों में, सेंसरों में, कमरे वगैरह में पानी चला जाता है, जिसकी वजह से मसला बनता है। वैगन आर होगी, ये होगी, इनके प्लग में पानी चला जाता है और कंप्यूटर में भी पानी चला जाता है। तो पानी सिर्फ इंजन को सिर्फ हवा मरवाएं, डीजल मरवाएं, बस पानी से वॉश मत कराएं। तो ये मसला रहेगा, कभी ऑयल भी शॉर्ट हो सकती है। अब देखते हैं स्टार्ट करके, प्लग तो नहीं खराब है तो शॉर्ट है, इसकी कोयल तो नहीं शॉर्ट, मिसफायर तो नहीं दे रही है अब दोबारा। हम देखें प्लग तीनों हो गया है, फिट हो गया है। पहले लगवाते हैं, ऑयल फिट करो जी। ये फिट होगी पहले, ऑयल को खुश करके हवा मार के ब्लोअर से फिट किया। अब देखते हैं गाड़ी में। इग्निशन लगाया, स्कैनर लगवाया, सीजन टोयोटा 16 पिन। फिर उसके बाद इंजन के लिए कोड चेक करेंगे, DTC। देखें कोड क्लियर होता है कि नहीं होता। अब कोड क्लियर करते हैं F3 से। ओके ओके, ये हो गया, कोड क्लियर हो गया। गाड़ी स्टार्ट करते हैं। चेक लाइट ओके होगी कि चलेगी। अब गाड़ी में मसला कोई नहीं, वाइब्रेशन भी कोई नहीं। अब देखते हैं तीनों कोयले से एक जैसे काम कर रही है, स्पार्क तो नहीं कर रही। आजे बाहर, वाइब्रेशन कर रही है, ओके कोयल तीनों एक जैसे काम कर रही है। गाड़ी ओके होगी, गाड़ी बंद करते हैं। अब इसको पूरी को फिट करते हैं। थैंक यू। अब वीडियो पसंद आई होगी आज की। फरियाद ऑटो इलेक्ट्रीशियन साहिबान, नई वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगे। ये गाड़ी लोगों से आई है मेरे पास काम कराने के लिए। इनके मैकेनिकल में इसका ऑयल चेंज होगी। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।